बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम बैक अनदर वीडियो, वेलकम बैक अनदर व्लॉग। और आज फ्राइडे का दिन है माशाल्लाह जी। नहा धो के कपड़े पहन लिए हैं, रेडी शेडी हो गए हैं, अब जुम्मा पढ़ने जा। अच्छा जी, तो करियाने की दुकान पर आ गए हैं और यहाँ हमने एक जरा दारू लगाना है, एक बम लगाना है। उसके बाद आपको मिलते हैं सीधा मस्जिद में। अच्छा जी, तो जुम्मे का टाइम हो चुका है और आज जा रहे हैं जुम्मा पढ़ने। और तला भाई भी हमारे साथ हैं। आज ये फर्स्ट टाइम मेरे व्लॉग में आ रहे हैं और बस जुम्मा की तैयारी की थी, अब जुम्मा पढ़ने जा रहे हैं। हाँ जी, तो जनाब जुम्मा शुमा पढ़ के फारिग हो गए थे, तो अब आए हैं हम ग्रीन टाउन में। तो बच्चे जो हैं इंजॉय कर रहे हैं और ग्रीन पार्क का व्यू बहुत ही अच्छा है। ज़रा इधर आके हमारा दिल बहल जाता है, इसलिए हम डेली इधर आते हैं।